वैभव सूर्यवंशी के तूफान के बाद बारिश ने साउथ अफ्रीका को बहुत बुरी तरह से रुलाया। भारत ने बनाई 2-0 की बढ़त। वैभव सूर्यवंशी की तूफानी पारी के बाद वकी बल्लेबाज संयुक्त योगदान से भारतीय अंडर 19 टीम ने सोमवार को बनोनी में खेले गए दूसरे यूथ वनडे मैच में साउथ अफ्रीका को डेकवर्थ लुईस नियम के तहत 8 विकेट से हरा दिया। इस मैच में बारिश ने काफी खलल डाला, जिससे भारत को जीत के लिए 27 ओवर में 174 रन का टारगेट मिला। टीम इंडिया ने ये टारगेट 23.5 ओवरों में 2 विकेट खोकर हासिल कर लिया।